लौड़े लग गए, लौड़े लग गए, लौड़े। लेवल सबके निकलेंगे, बट निकलेंगे उसके जो खड़ा रहेगा यहाँ पे, क्योंकि फॉरएवर में दो चीजों का बिजनेस हो रहा है। भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए हम आपको आगे आना पड़ेगा। हमारे आपके आगे आने के बाद ही ये थोड़ा मादर क्या हुआ? अरे मादर चोट, पहले नगर पालिका को बुलाओ, भोसड़ी वाले गड्ढा बेचे। अरे देश बाद में सुरक्षित होगा, पहले गड्ढा सुरक्षित कराओ। इनकी माँ का चोट है, मादर चोरन की। You've reached your limit on talking. Shut the fuck up. भाई देखो, मैं नहीं जाता कहीं पैसा वैसा कमाने, ना मैं कोई मेहनत करता। मैं बैठा हूं किस्मत के भरोसे। किस्मत में होगा तो पैसा खुद चल के आएगा, और नहीं होगा तो रोड पे जाके जितने मर्जी हल चला लो, कुछ नहीं मिलने वाला। इसलिए सो रहा हूं। बाय। Bruh. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Bye. You get your goddamn ugly ass on. NANI?お前はもう死んでいる。Oh shit! Oh shit! Oh no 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 no!